ଏଠାରେ ଉପସ୍ଥିତ ଭକ୍ତ ସଜ୍ଜନବୃନ୍ଦ ଏବଂ ମାତୃବୃନ୍ଦ, ଆମେ ଗତକାଲି ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ କିପରି ଭାବରେ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ଗଙ୍ଗା ତଟରେ ମୃତ୍ୟୁର ପ୍ରତୀକ୍ଷା କରୁଥିବା ସମୟରେ ଶ୍ରୀ ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀଙ୍କର ଆଗମନ ହେଲା ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀଙ୍କୁ ମହାରାଜ ପରୀକ୍ଷିତ ଏକ ମହତ୍ତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରଶ୍ନ କରିଥିଲେ, ଯେଉଁ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ସମସ୍ତ ଜନସାଧାରଣ ଜାଣିବା ଆବଶ୍ୟକ। କାରଣ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ନିଜ ମୃତ୍ୟୁ ପାଇଁ ବା ନିଜର ଜୀବନ ପାଇଁ ପ୍ରଶ୍ନ କରି ଜନକଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ପ୍ରଶ୍ନ କରିଥିଲେ, ତେଣୁ ସେ ପ୍ରଶ୍ନଟି ଥିଲା ଅତଃ ପୃଚ୍ଛାମି ସଂସିଦ୍ଧି ଯୋଗିନାଂ ପରମଂ ଗୁରୁ ପୁରୁଷସ୍ୟ ୟତ୍ କାର୍ଯ୍ୟ ମ୍ରିୟମାଣସ୍ୟ ସର୍ବଥା। ଯେ ହେ ଯୋଗୀ ଶ୍ରେଷ୍ଠ, ଯୋଗୀମାନଙ୍କର ଗୁରୁ, ଆପଣ କୃପା କରି କୁହନ୍ତୁ ଯେ ଜୀବନରେ ମନୁଷ୍ୟର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କ'ଣ, ସେ କ'ଣ କରିବା ଉଚିତ, ଏବଂ ବିଶେଷ ଭାବରେ ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତିର ମୃତ୍ୟୁ ଅତି ନିକଟରେ, ଯେ ମୃତ୍ୟୁ ମୁଖରେ ପତିତ ହେବାକୁ ଯାଉଛି, ସେ ସମୟରେ ତାର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କ'ଣ। ତେଣୁ ଏହି ପ୍ରଶ୍ନର ଭୂୟସୀ ପ୍ରଶଂସା କରି ଶ୍ରୀ ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ ମହାରାଜ ପରୀକ୍ଷିତଙ୍କ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ଶ୍ରୀ ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ କହିଥିଲେ, ତସ୍ମାତ୍ ସର୍ବାତ୍ମନା ରାଜନ ହୃଦିସ୍ଥଂ କୁରୁ କେଶବ ମ୍ରିୟମାଣ ହି ଅବହିତ ସ୍ତୋଜାସି ପରାଙ୍ଗତି। ତେଣୁ ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ କହିଥିଲେ ଯେ ହେ ରାଜନ, ତସ୍ମାତ୍ ସର୍ବାତ୍ମନା, ଯେଉଁ ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କ ହୃଦୟରେ ପରମାତ୍ମ ରୂପରେ ନିବାସ କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ତୁମେ ହୃଦୟରେ ଧାରଣ କର। ତେଣୁ ଏଠାରେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠିପାରେ, ଯଦି ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କ ହୃଦୟରେ ନିବାସ କରୁଛନ୍ତି, ତାହେଲେ ପୁଣି କାହିଁକି ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ ମହାରାଜ ପରୀକ୍ଷିତଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି ସେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ତୁମେ ହୃଦୟରେ ଧାରଣ କର, ଭଗବାନ ତ ହୃଦୟରେ ଅଛନ୍ତି, ପୁଣି ଧାରଣ କରିବା କଥା କାହିଁକି କହୁଛନ୍ତି। କାରଣ ହୃଦୟରେ ଧାରଣ କରିବା ହେଉଛି ବହୁତ ମହତ୍ତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ। ଯଦିଓ ଭଗବାନ ସମସ୍ତ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କ ହୃଦୟରେ ପରମାତ୍ମା ରୂପରେ ନିବାସ କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଭଗବାନଙ୍କର ଉପସ୍ଥିତିକୁ ଅନୁଭବ କରୁନୁ। ଭଗବାନ ଆମ ହୃଦୟରେ ରହିଛନ୍ତି ପରମାତ୍ମା ରୂପରେ, ଆମର କେତେ ଜଣଙ୍କର ଅନୁଭବ ଅଛି ଯେ ଭଗବାନ ମୋର ହୃଦୟରେ ରହିଛନ୍ତି ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କ ହୃଦୟରେ ନିବାସ କରୁଛନ୍ତି। ଯେହେତୁ ଆମର ଅନୁଭବ ନାହିଁ, ତେଣୁ ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ କହୁଛନ୍ତି ତୁମେ ହୃଦୟରେ ଧାରଣ କର, ଅର୍ଥାତ୍ ତୁମେ ଅନୁଭବ କର, ସେଇ ଭଗବାନଙ୍କର ଚିନ୍ତନ କର, ସେ ହିଁ ହେଉଛି କୃଷ୍ଣ ଚେତନା। ଯେତେବେଳେ ଆମେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଚିନ୍ତା କରିବା, ତାଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରିବା ଯେ ସେ କୃଷ୍ଣ ମୋର ହୃଦୟରେ ରହିଛନ୍ତି, ଆଉ କେବଳ ମୋ ହୃଦୟରେ ନୁହେଁ, ସମସ୍ତ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କ ହୃଦୟରେ ନିବାସ କରୁଛନ୍ତି। ସ୍ଥାବର ଜଙ୍ଗମ ଦେଖେ ନା ଦେଖେ ତାର ମୂର୍ତ୍ତି, ସର୍ବତ୍ର ହୁଏ ତାର ଇଷ୍ଟଦେବ ସ୍ଫୁର୍ତ୍ତି। ତେଣୁ ଯେ ଭକ୍ତ ସେ ସ୍ଥାବର ଜଙ୍ଗମ ବିଭିନ୍ନ ଜୀବ ଶରୀରର ଦର୍ଶନ କରିଥାଏ, କିନ୍ତୁ ସେ ବାହ୍ୟ ଶରୀରର ଦର୍ଶନ କରିନଥାଏ, ଯେ ଇଏ ବୃକ୍ଷ, ଇଏ ଲତା, ଇଏ ମନୁଷ୍ୟ, ଇଏ ପଶୁ ପକ୍ଷୀ, ଇଏ ପୁରୁଷ ସ୍ତ୍ରୀ, ଏସବୁ ବାହ୍ୟ ରୂପରେ ସେ ଦର୍ଶନ କରିନଥାଏ।
तेणु ये शरीर मध्य जो भगवान विराजमान होती परमात्मा रूप से भक्त से भगवान को निजर इष्टदेव को से समस्त प्राणी मान हृदय दर्शन करती अणु परमाणु दर्शन करक्तर भाव तेणु जत प्रहलाद महाराज को प्रश्न कला हिरण्यकशिपु ते तोर भगवान केउठारे असंती तू सदा बेले भगवान बोली कहुचु तो भगवान केउठारे असंती सेते बेले प्रहलाद महाराज उत्तर देथिले जे मोर भगवान सर्वत्र विद्यमान कारण प्रहलाद महाराज सर्वत्र भगवान को दर्शन करुथिले तेणु से एक कथा कही पारले भगवान मोर समस्त सर्वत्र विद्यमान तेणु हिरण्यकशिपुर विश्वास हलानी जे भगवान सर्वत्र विद्यमान से कहीं देखिपारे तेणु नास्तिक मैनेपरी प्रश्न करते भगवान नहांती जदि भगवान अच्छा आम को देख से दावी करमको भगवान को देखेदे आम विश्वास कर तेणु हिरण्यकशिपु से भगवान विष्णु को मान ना तेणु से प्रहलाद महाराज को प्रश्न कला कारण से प्रहलाद महाराज वाक्य को असत्य प्रमाणित करने को चाहूला नास्तिक मान से आसुरिक प्रवृत्ति संपन्न व्यक्ति मान भगवान नहांती से कथा प्रमाणित करने को चाहती तेणु हिरण्यकशिपु प्रहलाद महाराज को प्रश्न कला जे तोर भगवान जदि सर्वत्र विद्यमान ताहले निश्चित भाव यही सभागृह स्तंभ रहीपर प्रहलाद महाराज कहले अवश्य रही मोर भगवान अवश्य सभागृह स्तंभ अच्छा तेणु हिरण्यकशिपु प्रहलाद महाराज वाक्य को मिथ्या प्रमाणित करने से मुष्टिका आघात कला स्तंभ उपर स्तंभ को भांगी दे से देखे देखेदेप चाहूला प्रहलाद महाराज को जे तोर भगवान ये नहांती किंतु हिरण्यकशिपुर कल्पनार विपरीत प्रहलाद महाराज वाक्य को सत्य प्रमाणित करने सत्यं विधातुं निज भृत्य भाषित तेणु निजर भृत्य जो वचन दे कथा कही ताको सत्य प्रमाणित करने भगवान स्तंभरु नृसिंहदेव रूप से प्रकट हो गले हिरण्यकशिपुर वक्ष विदारण करी ताको बाधा कले तेणु जे भक्त से सर्वत्र निजर इष्टदेव को दर्शन करिथाय समस्त अणु परमाणु रे स्थावर जंगम जिते प्राणी अच्छा समस्त हृदय निजर प्रभु को दर्शन कर से तर बाह्य रूप से दर्शन कैना ये हूँ शुद्ध भक्त भाव तेणु जोबले सुखदेव गोस्वामी कहते हृदयस्थ कुरु केशव से दर्शन कथा कहते जेहे परीक्षित तुम्हें से भगवान को हृदय धारण कर अर्थात भगवान जो तुम हृदय निवास कर तुम्हें तुमको अनुभव कर अवश्य परीक्षित महाराज निश्चित भाव भगवान को अनुभव करुले जेहेतु से कृष्ण परम भक्त थे किंतु परीक्षित महाराज मध्यम श्री सुखदेव गोस्वामी समस्त जनसाधारण को ये उपदेश प्रदान कर हृदय धारण कर अर्थात से भगवान कर चिंता कर स्मरण कर से एका कथा भगवत गीता रे करे भगवान भगवत गीता रे सार कहते ये हूँ प्रथम श्लोक मनमना भव मद भक्त मद्याजीमं नमस्कुर मत मना मनमना आमर मन सब समय चंचल विभिन्न कथा चिंता करुचे मन गोटे मुहूर्त पर खाली रही पार मन किसी ना किसी चिंता कर प्रमाथ बलवत् दृढ़
तस्साहं निग्रहं मन्ने वायुरेव सुदुष्करं। ए मन को निग्रह करिवा नियंत्रण करिवा जेपरि वायु को कदि कहा को कहा जाते हैं वायु को रोको नियंत्रण कर ए वायु वर्तमान शीतल वायु प्रवाहित होउछि ताको बंद कर दियो जेपरि असंभव कथा वायु को रखिवा जेपरि असंभव दुष्कर ठीक सही परे मन को नियंत्रण करिवा मध्ये कष्ट साध्य तबे भगवान कृष्ण अर्जुन कहितले मन को किपरि नियंत्रण करा जाय परिबो ना अभ्यास एण तो कंते वैराग्य एण चगियते जे वैराग्य द्वारा एवं अभ्यास द्वारा वैराग्य अर्थात भौतिक वस्तु प्रति अनासक्ति से होचि वैराग्य एवं एकमात्र कृष्ण के प्रति आसक्ति तुम जेतले कृष्ण के प्रति आसक्ति हेले संसार भौतिक वस्तु प्रति अनासक्ति आसीबा स्वाभाविक तण आमे यदि मन को कृष्ण के निकट रे लगाई परबा ताहले मन कृष्ण के प्रति आसक्त हबो अन्य संसार भौतिक वस्तु प्रति अनासक्त है स्वाभाविक कथा सत्यवाई भगवान कृष्ण कहते मनमना भव मद भक्त तुम्हें मोर भक्त हो एवं तुम्हारा मन को मत्ते अर्पण करो तेणु भगवान को अर्पण करिवार अर्थ कौन ना कृष्ण के स्मरण करिवा जेतेबेले उद्धव जाइले वृंदावन को भगवान कृष्ण वृंदावन त्याग कंस वध करने मथुरा आव मथुर कंस वध पर रही जाइंट आ वृंदावन प्रत्यावर्तन करना तेणु भगवान कृष्ण विरह ब्रजवासीगण एवं विशेष भाव गोपीगण सेमाने अन्न जल त्याग करछन्ति अन्न जल निद्रा सब किछ त्याग करछन्ति ब्रजरे आउ रोसै हो नथिला सेमाने कृष्णकर विरह रे सब समय रे 24 घंटा केवल कृष्ण का चिंता रे ही मग्न थिले एवं अश्रुपात करथिले अश्रु विसर्जन करथिले कृष्णकर लीला मान सब स्मरण करे तेणु भगवान कृष्ण जानपारे ब्रजवासी मानकर अंतर भाव तेणु भगवान कृष्ण मध्य मथुरार रही ब्रजवासी मानकर प्रेमर कथा स्मरण करी से मध्य क्रंदन करुथले मथुरार तेरे ब्रजवासी मानकु सांत्वन प्रदान करिया पे भगवान कृष्ण उद्धव को प्रेरण करथले तेणु उद्धव जाइले ब्रजभूमि को ब्रजवासी मानकु सांत्वना देवाई नंद महाराज माता जशोदा गोपीगण भगवान कृष्ण सखागण जो मैंने अति निकटतर थे भगवान तेणु कौन प्रकार उपदेश दे उद्धव देखिले जे उपदेश द्वारा प्रकृत पक्ष कहीं सांत्वना को प्राप्त हो पार ना कारण उद्धव अति बेसी हेले कहिबे कृष्ण भगवान से परमात्मा समस्त हृदय अच्छा तेणु तुम ठारु विरह अनुभव करिवार आवश्यकता नहीं से तुम हृदय अच्छा किंतु ब्रजवासी मानने से परमात्मा रूप से कृष्ण को जानती से जानते कृष्ण आमर पुत्र से जानते कृष्ण आमर सखा से जानते कृष्ण आमर प्रेमी तेणु यही रूप से कृष्ण को पाई तेणु उद्धव उपदेश जेपरी तर हृदय को स्पर्श कर पार्लानी जोबले उद्धव गोपी मान निकट को गले गोपी मान को उपदेश प्रदान कर कहले गोपीगण कृष्ण परम ब्रह्म समस्त हृदय परमात्मा रूप से निवास करुछन्ति
तेणु तुम्हें तंकर विरह अनुभव करी जो क्रंदन करुच ताकु बंद करी तुम्हें हृदय से परमात्मा कृष्णकर ध्यान कर। तो गोपीगण उद्धव कहले जे उद्धव जी आपण बहुत भल सुंदर उपदेश दौंस किंतु आम कौन करू आमर गोटे मन अच्छे उद्धव मन नहीं दस बीस आमर तो दस कोड़ेटा मन ना गोटे मन अच्छे एक हूत गयो श्याम संग को आराधे आमर जो गोटे मन अच्छे जो दिन कृष्ण ब्रजभूमि त्याग कर मथुरा चलीगले आमर मन मध्य से गोटे मन आम पाखे थी से गोटे मन कृष्ण के पछे पछे मथुरा चली से मन आम पाखे ना मन जदि आम पाखे ना आम ध्यान केमी कर मन ध्यान हेना कारण ये हूँ कृष्ण चेतनार सर्वोच्च भाव जो सब समय चबीश घंटा से मैंने कृष्ण चिंता कर तेणु गोपी मैंने एक कहीपारे मन आम पाखे ना कृष्ण पाखे अच्छे कि आम से कथा कहीपर कि आम मन कृष्ण पाखे अच्छे आम पाखे ना तेनाली कौ स्तर अच्छे आम निजे चिंता कर तेणु भगवान कृष्ण जो कहते मत मना तुम मन को मत अर्पण कर दि अर्थात मोर स्मरण कर मोर भक्त हो एवं मोर पूजा कर एवं प्रेमपूर्वक प्रणाम कर यह सब कले कौन हम लाभ कौन आमर भगवान कृष्ण कहते मु सत्य प्रतिज्ञा कर शेष तुम्हें मत प्राप्त हो यह सब करने द्वारा और जदि कि जीवन में भगवान कृष्ण को प्राप्त हो गला ताहले तार जीवन धन्य हो गला मनुष्य जीवन धन्य हो गला तार आउ किसी अभाव असुविधा रही किंग अलभ्य भगवती प्रसन्न श्रीनिकेतने तथापि तत्पर राजन नहीं वंचन्ति किंचन जे भगवान कृष्ण जहाँपुर प्रसन्न जे श्रीनिकेतन तार जीवन रे अभाव कौन रही से होती लक्ष्मीपति आम सब लक्ष्मीदेवी पूजा करूचे धन आशार किंतु कृष्ण होती लक्ष्मीपति तेना से जदि आम उपर प्रसन्न हेले आम भक्ति द्वारा ताहले आम जीवन किसी अभाव रहा सबकि प्राप्त हो पार कि भक्तर एपरि भाव से भगवान किसी चाहे नहीं किसी कामना कैन केवल भगवान सेवा कामना करें भक्तर प्रार्थना ये प्रभु जन्म मत बारंबार ये संसार रे जन्म नवा पड़े ताहले मुझे बारंबार जन्म नवा प्रस्तुत अच्छी किंतु मुझण सेवार वंचित होगा चाहे मम जन्मनी जन्मनी स्वरे भवताद भक्ति हेतु त्वयि निजे भगवान कृष्ण श्री चैतन्य महाप्रभु रूप से आसी निज भक्त रूप से आसी भक्तिर शिक्षा प्रदान कर जे मम जन्मनी जन्मनी स्वरे भवताद भक्तिर अहेतु गीतई कि जन्म जन्मांतर मु प्रभु आपण केवल भक्ति आचरण करने को चाहिए केवल सेवा करने को चाहिए मोर आ किसी आवश्यक ना ये हूँ भक्तर भाव तेणु जिते सुखदेव गोस्वामी कहते जे हृदिस्थ करू केशव तुम्हें केशव को हृदय धारण कर तार अर्थ आम कृष्ण चिंतन कर स्मरण कर सब समय चबीश घंटा कथा कह भगवत गीता रे भगवान कृष्ण अर्जुन को मध्य से एका उपदेश दौंस तस्मात् सर्वेषु कालेषु मां अनुस्मर युद्ध भगवान कृष्ण कहते हे अर्जुन तुम्हें सब समय सर्वेषु कालेषु सब समय मोर स्मरण कर मां अनुस्मर
ଏପରି କି ଅର୍ଜୁନ କହିବେ ମୁଁ ତ ଯୁଦ୍ଧ କରୁଛି, ଯୁଦ୍ଧଭୂମିରେ ମୁଁ ସରସନ୍ଧାନ କରିବି, ମୁଁ ଯାହାକୁ ସରସନ୍ଧାନ କରିବି ମୁଁ ତା ଆଡ଼କୁ ଦେଖିବି, ତା କଥା ଚିନ୍ତା କରିବି ନା କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଚିନ୍ତା କରିବି? ତେଣୁ କୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି ନା ଏପରିକି ତୁମେ ଯୁଦ୍ଧ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ମୋର ଚିନ୍ତା କରିବ। ତେଣୁ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଚିନ୍ତା କରିବାର ବା ସ୍ମରଣ କରିବାର କଳା ଆମକୁ ଶିକ୍ଷା କରିବାକୁ ହେବ, ଯେପରି ବ୍ରଜବାସୀମାନେ କରିଥିଲେ। ବ୍ରଜବାସୀମାନେ ଗୃହ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଲୀଳାଗାନ ମୁଖରେ ଚାଲିଛି, ଗୃହ କାର୍ଯ୍ୟରେ ବ୍ୟସ୍ତ କିନ୍ତୁ ମନ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପାଖରେ। ତେଣୁ ଅନେକ ସମୟରେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଚିନ୍ତା କରି କରି ଗୃହ କାର୍ଯ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ବେଳେବେଳେ ବିପରୀତ ଆଚରଣ କରିଥାନ୍ତି। ସେମାନେ ଗାଈ ଦୁହିଁବା ବଦଳରେ ବାଛୁରୀକୁ ଦୁହିଁବାକୁ ହାତ ବଢ଼େଇଥାନ୍ତି, କାରଣ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଚିନ୍ତାରେ ଅଛନ୍ତି। ତେବେ ଇଏ ହେଉଛି କୃଷ୍ଣ ଚିନ୍ତନର ପ୍ରଭାବ। ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଚିନ୍ତା ଜଣେ କରିବ ତାର ବାହ୍ୟ ସ୍ମୃତି ଲୁପ୍ତ ହୋଇଯିବ। ଯେପରି ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ ତାଙ୍କର ଗୋଟିଏ ଶରୀର ରହିଛି, ସେ ଚିନ୍ତା ତାଙ୍କର ନଥିଲା। ହରେର ଗୁଣ କ୍ଷିପ୍ତମତି ଭଗବାନ ବାଦରାୟଣୀ, ଶୁକଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ ସେ ଭଗବାନଙ୍କର ଗୁଣ ଚିନ୍ତନରେ, ରୂପ ଗୁଣ ଲୀଳା ଚିନ୍ତନରେ ପରି ମଗ୍ନ ଥିଲେ, ସେ ଭୁଲି ଯାଇଥିଲେ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ଶରୀର ରହିଛି ବାହାରେ, ଆଉ ଶରୀରକୁ ଆବୃତ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ, ଏ ଚିନ୍ତା ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ନଥିଲା। ଉଲଗ୍ନ ହିଁ ବିଚରଣ କରୁଥିଲେ। ତେଣୁ ସେହିପରି ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି ତୁମେ ସବୁ ସମୟରେ ମନ୍ମନା ଭାବ, ତୁମେ ମନକୁ ମୋତେ ଦେଇଦେବ, ଅର୍ଥାତ୍ ମୋର ଚିନ୍ତା କର, ମୋର ଭକ୍ତ ମୋତେ ମୋର ପୂଜା କର ଏବଂ ମୋର ମୋତେ ପ୍ରେମପୂର୍ବକ ପ୍ରଣାମ କର, ଶେଷରେ ତୁମେ ମୋତେ ହିଁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ। ତେଣୁ ଶ୍ରୀ ସୁଖଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ ଯେଉଁ କହୁଛନ୍ତି ହୃଦିସ୍ଥଂ କରୁ କେଶବଂ, ଏ ହେଉଛି କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ହୃଦୟରେ ଧାରଣ କରିବା, ଅର୍ଥାତ୍ ସ୍ମରଣ କରିବା। ମ୍ରିୟମାଣ ହି ଅବହିତ ସ୍ତତ ଯାସି ପରାଙ୍ଗତି, ଯେ ମ୍ରିୟମାଣ ବ୍ୟକ୍ତି, ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି ମୃତ୍ୟୁ ମୁଖରେ ପତିତ ହେଇଛି, ସେ ଯଦି କୃଷ୍ଣଙ୍କର ସ୍ମରଣ କରିବ ତାହେଲେ ସେ ପରମ ଗତିକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ। ଆମେ ଗତକାଲି ପରମ ଗତି କଥା ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଥିଲେ। ପରମ ଗତି ବା ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଗତି ହେଉଛି କୃଷ୍ଣ ଗତି, କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବା, କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଧାମକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବା। ତେଣୁ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଯେଉଁମାନେ ମ୍ରିୟମାଣ, ସୁଖଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ କହୁଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ମ୍ରିୟମାଣ ମୃତ୍ୟୁ ମୁଖରେ ପତିତ ହୋଇଛନ୍ତି, ସେମାନେ ମଧ୍ୟ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରି ସେ ପରମ ଗତି ବା କୃଷ୍ଣ ଗତିକୁ ଲାଭ କରିପାରିବେ। ଆଉ ଠିକ୍ ସେଇ ଏକା କଥା ଭଗବତ ଗୀତାରେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ମଧ୍ୟ କହୁଛନ୍ତି, ଅନ୍ତଃକାଳେ ଚ ମାମେବଂ ସ୍ମରନ୍ ମୁକ୍ତ କଳେବରଂ ଯାହା ପ୍ରୟାତି ସମଦ୍ଭାବଂ ଜାତି ନାସ୍ତ୍ରତେ ସଂଶୟ, ଯେ ମୃତ୍ୟୁ ସମୟରେ ଯେଉଁମାନେ ମୋତେ ସ୍ମରଣ କରି ଶରୀର ତ୍ୟାଗ କରିବେ, ମୃତ୍ୟୁ ପରେ ସେମାନେ ମୋ ନିକଟକୁ ଆସିବେ, ମୋର ଧାମକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବେ, ସେମାନଙ୍କର ଏ ଭୌତିକ ସଂସାରରେ ଦୁଃଖ ଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ ଆଉ ପୁନର୍ଜନ୍ମ ହେବ ନାହିଁ। ତେଣୁ କୃଷ୍ଣ ସ୍ମୃତି ମୃତ୍ୟୁ ସମୟରେ କରିବା ଏତେ ସହଜ ନୁହେଁ। ହୁଏତ ଆମେ ଭାବିବା ଯେ ଭଗବାନ ବହୁତ ସରଳ ଉପାୟ ଦେଇଦେଲେ, ଯେ ଆମେ ଜୀବନସାରା ଯେଉଁ କର୍ମ କରୁଛେ କରିବା, ମୃତ୍ୟୁ ସମୟରେ ଟିକିଏ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରିଦେବା ଏବଂ ଭଗବାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ଚାଲିଯିବା, କିନ୍ତୁ ଇଏ ଏତେ ସହଜ ନୁହେଁ। ଜୀବନସାରା ଆମେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟରେ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଥିଲେ ମୃତ୍ୟୁ ପାଇଁ, ତେଣୁ ତାଙ୍କର ଚିନ୍ତା ନଥିଲା, ଭୟ ନଥିଲା। ଆମେ ଠିକ୍ ସେହିପରି ଯଦି ଆମେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଥିବା ତାହେଲେ ମୃତ୍ୟୁ ପାଇଁ ଆମର ଭୟ ରହିବନି। ଯେଉଁ ମୃତ୍ୟୁ ଭୟ ସମସ୍ତ ଜଗତକୁ ଆକ୍ରାନ୍ତ କରିଛି, ସମସ୍ତେ ମୃତ୍ୟୁ ଭୟରେ ଆକ୍ରାନ୍ତ, ଭୟଭୀତ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯଦି ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଶରଣାପନ୍ନ ହୋଇ
अचानक मृत्यु आसी पहुँचीज आम हम तो प्रस्तुत हाँप समय पाइबानी परीक्षित महाराज सात दिन समय प्राप्त होते तेणु सात दिन धरी श्रीशील सुखदेव गोस्वामी ठार् केवल भगवान कृष्ण कथा ही स्मरण करते ही हूँ श्रीमद भागवतर विषय वस्तु परीक्षित महाराज अनेक प्रश्न सुखदेव गोस्वामी कारण से बहुत व्याकुल थे भगवान कृष्ण संबंध में श्रवण करने जेहेतु कृष्ण थे प्राण प्रिय इष्ट आराध्य बाल्यकाल परीक्षित महाराज बाल्य क्रीड़ा थिला कृष्ण मूर्ति सहित क्रीड़ा कर साधारणतः शिशु मैंने बाल्य क्रीड़े कंडे खेलना सब ता सहित क्रीड़ा करु परीक्षित महाराज तर शिशु जीवन में बाल्यावस्था तर बाल्य क्रीड़ क्रीड़ानक भगवान कृष्ण श्री विग्रह मूर्ति तेणु मूर्ति को स्नान करवा पोशाक पिंधेवा अलंकार सजेवा भोग लगे ये सब थी बाल्य क्रीड़ा से कौन से खेलना नहीं खेल ना तेनाली कृष्णगत प्राण जी परीक्षित महाराज तेनालीर शेष जीवन से केवल कृष्ण कथा श्रवण में व्यतीत कर शरीर त्याग करने को चाहते तेणु से सुखदेव गोस्वामी को कृष्ण संबंध में भगवान कृष्ण संबंध में विभिन्न अवतार संबंध में भगवान कृष्ण विभिन्न अवतार भगवान कृष्ण सृष्टि लीला सब विभिन्न प्रश्न कर एवं सेथरे सात दिन धरी निजर मन को निमग्न करने को चाहते जहाँफल सर्पदंशन जंत्रणा से भोग करे तेणु जत परीक्षित महाराज श्री सुखदेव गोस्वामी को प्रश्न कले कृष्ण संबंध में सृष्टि संबंध में तेणु सुखदेव गोस्वामी ए सृष्टि किपर रचना होगवान कृष्ण किपर सृष्टि कर संबंध में वर्णन कर जीव मान गति कथा वर्णन कर जीव मान संसार को आसी किपर अनेक दुख एवं कष्ट भोग कर कारण आमर ये अनुभव रही जे जीवन रे आम समस्ते सुखी हाँपाई इच्छा करूचे किंतु सृष्टि नियम अनुसार आम को केते बड़े किछटा सुख एवं केते बड़े किछटा दुख भोग करिया को पड़ता है तेव आम सारा जीवन रे जदि हिसाब करिबा ताहले आम के जीवन रे सुख प्राप्त होते दुख प्राप्त ताहले सुखर मात्रा कम हो दुखर मात्रा अधिक हो कारण भौतिक संसार हूँ दुख अशाश्वत ये दुखर घर एवं अनित्य संसार तेनाली जिते चेष्टा कले सुख प्राप्त हाँप आम दुख ही भोग करवा आ सुखर मात्रा किंचित ये हूँ भौतिक संसार कारण दुखालय दुखर घरे रही आम के सुखर कल्पना कर पारानी भोग करने को चाहूँ जो आनंदर के अंत हेनी ताहले से आनंद भगवत धाम रे उपलब्ध भगवान का धाम रे उपलब्ध से आनंद तेणु आम जब भगवान भक्त हवा तंकर सेवा करवा स्मरण करवा तमें भगवान धाम को प्राप्त ही नित्य आनंद उपभोग करेणु जो सुखदेव गोस्वामी जीव मान गति कथा वर्णना कर भौतिक सृष्टि जीव मान किपरी सुख दुख भोग कर
ତେଣୁ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜଙ୍କ ମନରେ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠିଲା। ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ସୁଖଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀଙ୍କୁ ପ୍ରଶ୍ନ କଲେ କି ମହର୍ଷେ ଏତତ୍ ବୈଚିତ୍ର୍ୟଂ ଲୋକସ୍ୟ କଥଂ ଇତି। କି ହେ ମହର୍ଷି, ଆପଣ କୃପା କରି କୁହନ୍ତୁ ଯେ ଏ ସଂସାରରେ ଏତେ ବୈଚିତ୍ର କାହିଁକି, ଲୋକମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଏତେ ବିଚିତ୍ରତା କାହିଁକି। ଆମେ ଦେଖୁ ସଂସାରରେ ପ୍ରତି ବ୍ୟକ୍ତି ଏକ ସମାନ ନୁହେଁ, ବ୍ୟକ୍ତିର ଗୁଣ ଏକ ନୁହେଁ, ତା'ର ରୂପ ମଧ୍ୟ ଏକ ନୁହେଁ, ଏବଂ ତା'ର ସୁଖ ଦୁଃଖ ମଧ୍ୟ ଏକ ପ୍ରକାର ନୁହେଁ, ସମସ୍ତଙ୍କର ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ସବୁ ରହିଛି। ଯଦିଓ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ସୁଖ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଦୁଃଖ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସମାନ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ବ୍ୟକ୍ତି ଅନୁସାରେ ତାହା ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ମଧ୍ୟ ରହିଛି। ଯେପରି ଆମେ କହିବା ଜନ୍ମ ମୃତ୍ୟୁ ଜରା ବ୍ୟାଧି, ଇଏ ହେଉଛି ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସମାନ, ଯେ ସମସ୍ତେ ଜନ୍ମ ନେଉଛନ୍ତି, ସମସ୍ତେ ବୃଦ୍ଧାବସ୍ଥାକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଉଛନ୍ତି, ବୃଦ୍ଧାବସ୍ଥାରେ କଷ୍ଟ ଭୋଗ କରୁଛନ୍ତି, ସମସ୍ତେ ରୋଗ ଭୋଗ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଶେଷରେ ମୃତ୍ୟୁକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଉଛନ୍ତି, ଇଏ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସମାନ। କିନ୍ତୁ ଏ ଚାରୋଟି ଜିନିଷ ଯଦିଓ ସାଧାରଣ ଭାବରେ ସମାନ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରତି ବ୍ୟକ୍ତି ପାଇଁ ମୃତ୍ୟୁ ଏକ ସମାନ ଆସୁନି, ପ୍ରତି ବ୍ୟକ୍ତି ବୃଦ୍ଧାବସ୍ଥାର କଷ୍ଟ ଏକ ସମାନ ଭୋଗ କରୁନି, ପ୍ରତି ବ୍ୟକ୍ତି ରୋଗର କଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଏକ ସମାନ ଭୋଗ କରୁନି, ଆଉ ଜନ୍ମ ଯନ୍ତ୍ରଣା ମଧ୍ୟ ଏକ ସମାନ ଭୋଗ କରୁନି, ସବୁ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ରହିଛି, ତା ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ। ଠିକ୍ ସେହିପରି ଆମେ ଯାହାକୁ ସୁଖଭୋଗ ବୋଲି କହୁଛେ ସଂସାରରେ, ଯେପରି ଆହାର ନିଦ୍ରା ଭୟ ମୈଥୁନ, ସେଥିରେ ମଧ୍ୟ ତାରତମ୍ୟ ରହିଛି, ପାର୍ଥକ୍ୟ ରହିଛି। ଜଣେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଖାଦ୍ୟ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରି ଭୋଜନ କରୁଛି, ସେଥିରେ ସେ ଯେଉଁ ଆନନ୍ଦ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଉଛି, ହୁଏତ ସାଧାରଣ ଜଣେ ଗରିବ ବ୍ୟକ୍ତି ସିଏ ଯେଉଁ ଭୋଜନ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଛି ସେଥିରୁ ସେ ଆନନ୍ଦ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଉଛି, କିନ୍ତୁ ଆନନ୍ଦ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ ରହିଛି, ଖାଦ୍ୟ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ ରହିଛି। ତେଣୁ ପ୍ରତିଟି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଦେଖିଲେ ପ୍ରାୟ ସବୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପାର୍ଥକ୍ୟମାନ ରହିଛି, ସବୁ ଏକ ସମାନ ନୁହେଁ, ସମସ୍ତଙ୍କର ରୂପ ଏକ ସମାନ ନୁହେଁ, ମୁଖ ଏକ ସମାନ ନୁହେଁ। ଭଗବାନ ଏତେ ସୃଷ୍ଟି କରିଛନ୍ତି, 84 ଲକ୍ଷ ଜୀବଜନ୍ତୁ, ତା ଭିତରେ ଆମେ ଦେଖିବା ସମସ୍ତଙ୍କର ମୁହଁ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ, କିଏ କଳା ହେଇ ଜନ୍ମ ହେଉଛି, କିଏ ଗୋରା ହେଇ ଜନ୍ମ ହେଉଛି, କିଏ ଜନ୍ମରୁ ଅପଙ୍ଗ ହେଇ ଜନ୍ମ ହେଉଛି, କିଏ ପୁରୁଷ ଜନ୍ମ ନେଉଛି, କିଏ ସ୍ତ୍ରୀ ଜନ୍ମ ନେଉଛି, କିଏ ପଶୁ ଜନ୍ମ ନେଉଛି, କିଏ ପକ୍ଷୀ ଜନ୍ମ ନେଉଛି, କିଏ ମନୁଷ୍ୟ ଜନ୍ମ ନେଉଛି, ଏପରି ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସବୁ ରହିଛି ବିଚିତ୍ରତା। ତେଣୁ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜଙ୍କ ମନରେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠିଲା ଯେ ଏ ବିଚିତ୍ରତା କାହିଁକି ସଂସାରରେ, ସମସ୍ତେ ମନୁଷ୍ୟ କରିବା କଥା ବା ଏକ ସମାନ ଦୁଃଖ ଭୋଗ କରିବା କଥା, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ସବୁ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ। ଠିକ୍ ସେହିପରି ପଶୁପକ୍ଷୀମାନଙ୍କ ଭିତରେ ମଧ୍ୟ ବିଭିନ୍ନ ପାର୍ଥକ୍ୟ ରହିଛି। ତେଣୁ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜଙ୍କ ମନରେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠିଲା ଯେ ଏତେ ବୈଚିତ୍ରତା କାହିଁକି, ବିଚିତ୍ରତା କାହିଁକି, ଏହାର ମୂଳ କାରଣ କ'ଣ। ଆମେ ଜୀବମାନେ ଯେଉଁ ଭୌତିକ ଶରୀର ଗ୍ରହଣ କରୁଛେ, ତା'ର ମୂଳ କାରଣ ହେଉଛି ଆମେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଭୁଲି ଯାଇଛୁ। କୃଷ୍ଣ ଭୁଲି ଯେଇ ଜୀବ ଭୋଗ ବାଞ୍ଛା କରେ, ନିକଟସ୍ଥ ମାୟା ତାରେ ଝାପଟିଆ ଧରେ। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଜୀବ, ଯେ କି ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ନିତ୍ୟ ଅଂଶ, ଭଗବତ ଗୀତାରେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି
ममेवंश जीव लोके जीवभूत सनातन, जे समस्त जीव माने मोर नित्य अंश विशेष तेना जीव माने भगवान के निकट रहिबा कथा आउ अनेक जीव संख्या गरिष्ठ जीव भगवान के पाखरे अछंती सेवा करी आनंद रे अछंती आमे जो माने भौतिक संसार को आसे आमे होसे संख्या लघु जीव जो माने भौतिक संसार को आसे कष्ट भोग करिया पे आ हमर अपराध कौन ना आमे कृष्ण को भूली स्वतंत्र भाव रे भोग कामना करछे आमे कृष्ण के सेवा करिया को चाहिने तेणु भगवान कृष्ण कहले ठीक अच्छे तुम्हें माने मोर सेवा करिया को चाहो ना तुम्हें जीव माने मु तुमको बाध्य करिया को चाहूनी कृष्ण चाहिले समस्त के बाध्य कर परिबे तंग सेवा करिया कारण से भगवान किंतु बाध्य बाध्यकता रे प्रेम उत्पन्न होवनी सेटे भय उत्पन्न तेणु भगवान कृष्ण कहा को बाध्य करिया को चाहना से स्वतंत्रता दे दीछन जीव मान ये ठीक अच्छे तुम मैंने मोर सेवा करने को चाहो ना तेल जाओ भौतिक जगत को तुम्हें जाए से चेष्टा कर सुख भोग कर नहीं देख आ कृष्ण भल भाव जानते भौतिक जगत कहीं सुखी हो पारे कारण ये हूँ दुखालाय अश्वस्थ भगवान एपरि भौतिक जगत सृष्टि कर जन्म मृत्यु जरावादी समस्त भोग करने बाध्य तेणु भगवान सब जीव मान को मायार अधीन को छाड़देले माया शक्ति तेणु माया शक्ति कौन कर से जीव मान को गोटे गोटे भौतिक शरीर दे दूसरे से शरीर को प्राप्त ही जीव पूर्ण रूप से भूली जाऊँगी जैसे भगवान का अंश से भावुचे मुझे शरीर तेणु से शरीर सर्वस्व ही कर्म प्रवृत्त हो आ कर्म के सृष्टि ना गुण कारण माया शक्ति त्रिगुणात्मिका तीनोटी गुण द्वारा मायादेवी समस्त को बंधन कर रखी जदिओ आम गुण मान रजु बा रसी आम समस्त बंधाईजे किंतु केते जन आम देखुजे आम बंधाईजे बोली आमे भाव आम स्वतंत्र किंतु आम समस्ते मायादेवी तीनो रज्जु द्वारा बंधाई आम बंधन मध्य रही आम चाहे मुकुल जापर तेणु आम मायादेवी अधीन रही आनो रज्जु जाऊँ बहुत सूक्ष्म रज्जु आम चक्षु को देखा जाऊ तेणु सुखदेव गोस्वामी कहते ये तीनोटी रज्जु है तीनोटी गुण गुणार्थ रज्जु सत्व रज एवं तम ये तीनोटी गुण द्वारा मायादेवी समस्त जीव मान बांधिक रखिंट आ गुण अनुसार व्यक्ति कर्म कर कर्म प्रवृत्त हो जार जपर गुण से अनुसार से कर्म कर तेणु स्वाभाविक से कहो व्यक्ति सत्व गुण रही अनेक व्यक्ति सत्व गुण था सेमानकर स्वभाव कौन आमकर कर्म कौन हुए तेना सुखदेव गोस्वामी कहते जे जो मैंने सत्वगुण रही से मैंने धार्मिक स्वभाव रही धार्मिक भावना से मानकर थाए भगवान के ऊपर विश्वास कर भगवान करो उपदेश ज्ञान उपदेश से मैंने प्राप्त होती से सत्वगुण निर्मलता निर्मलता प्रकाशकम अनामयं सुख संगेन ज्ञान संगेन तेणु सत्वगुण जहाँ निकट रही से ज्ञान प्राप्त कर दिव्य ज्ञान
बस शास्त्र ज्ञान से प्राप्त हो अन्य को शिक्षा दे पारे एवं ता सहित से सुख भोग कर सत्वगुण व्यक्ति से सुखी हो से सुखी हो ज्ञानी हो धार्मिक हो तेणु यहपर भाव सुचि संपन्न हो सत्वगुण व्यक्ति सुचि संपन्न माने तार बाह्य शारीरिक परिष्कार परिच्छन्नता एवं आत्मिक परिष्कार परिच्छन्नता आत्मिक परिष्कार बा परिच्छन्नता हब जितेबेला आम भगवान कर स्मरण करवा सेतरे आत्मा शुद्ध हब बा आत्मार जो आवरण रहिछि शुद्ध हब आ शारीरिक परिच्छन्नता आमे जेपरि स्नान स्नान क्रिया करिबा हाथ धोइबा पाद धोइबा ये सब परिष्कार परिच्छन्नतार अंश आमे जेपरि खाद्य ग्रहण कले हाथ मुख एवं पाद धोइबा आवश्यक अनेक समय आजकल कलिजुगर फैशन हो गलानी जे खाद्य ग्रहण पर कहीं हाथ धोना ସେମାନେ ନିଜକୁ ସଭ୍ୟ ବୋଲି ଭାବୁଛନ୍ତି ତେଣୁ ସଭ୍ୟ ଲୋକ ହାତ ଧୋଇବେନି ଇଏ ହେଉଛି ଅପରିଷ୍କାର ତାଦ୍ୱାରା ରୋଗର ସୃଷ୍ଟି ହେଉଛି ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଥିପାଇଁ ସ୍ଲୋଗାନ୍ ଦିଆଯାଉଛି ଯେ ଖାଇସାରିବା ପରେ ହାତ ଧୁଅନ୍ତୁ ଏ କଥା ଶିଖେଇବାକୁ ପଡ଼ୁଛି ସଭ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କୁ ବା ଆମେ ଯଦି ମଳତ୍ୟାଗ କରିବାକୁ ଯାଉଛୁ ତାପରେ ଆସି ଆମେ ସ୍ନାନ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ ବହୁତ ଲୋକ ଜାଣନ୍ତିନି ସେ ବସ୍ତ୍ର ଧୋଇବା ଆବଶ୍ୟକ ସ୍ନାନ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ ଅନେକ ଲୋକଙ୍କର ଧାରଣା ନାହିଁ କାରଣ ସେମାନେ ସବୁ ତମ ଗୁଣରେ ରହିଛନ୍ତି ତମ ଗୁଣ ହେଉଛି ଅଜ୍ଞାନତା ତେଣୁ ସେମାନେ ଅଜ୍ଞାନତାରେ ଥିବା ହେତୁ ପରିଷ୍କାର ପରିଚ୍ଛନ୍ନତା ସୂଚି ସମ୍ବନ୍ଧରେ ତାଙ୍କର କୌଣସି ଜ୍ଞାନ ନାହିଁ ଆଉ ଜ୍ଞାନ ଯଦି ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଜାଣିଥିଲେ ମଧ୍ୟ ସେମାନଙ୍କର ଆଳସ୍ୟ ଭାବ ରହିଛି ତମ ଗୁଣୀ ଲୋକଙ୍କର ସେମାନେ ଅଳସୁଆ ହେଇ ସ୍ନାନ କରିବାକୁ ଯିବେ ଅନେକ ଲୋକ ଅଛନ୍ତି ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଧରି ସ୍ନାନ କରନ୍ତି ନାହିଁ 50-60 ବର୍ଷ ଧରି ଅଛନ୍ତି ଲୋକ ସେମାନେ ସ୍ନାନ କରିନାହାନ୍ତି ତେଣୁ ସେମାନେ କେଉଁ ଗୁଣରେ ଥିବେ ଆମେ ଚିନ୍ତା କରିପାରିବା କିପରି ତମ ଗୁଣରେ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନେ ଅତି ନିମ୍ନ ସ୍ତରରେ ଏପରିକି ଯେଉଁମାନେ ନିଜକୁ ସଭ୍ୟ ଶିକ୍ଷିତ ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ସ୍ନାନ କରନ୍ତି ଟିକେ ସେଣ୍ଟ ପକାଇଦେଲେ ବସ୍ତ୍ରରେ ବାହାରକୁ ବାହାରିଛୁ ତେଣୁ ଏସବୁ କେତେ ଅଧପତନ ସବୁ ହେଉଛି ଯେହେତୁ ସେମାନେ ସବୁ ରହିଛନ୍ତି ନିମ୍ନତମ ଗୁଣରେ ତେଣୁ ଯେଉଁମାନେ ସତଗୁଣରେ ସେମାନେ ସୂଚି ସମ୍ପନ୍ନ ହେବେ ଧାର୍ମିକ ହେବେ ଶାସ୍ତ୍ର ଜ୍ଞାନ ସେମାନଙ୍କର ରହିବ ସେମାନେ ନିଜେ ଶାସ୍ତ୍ର ଉପଦେଶକୁ ପାଳନ କରିବେ ଅନ୍ୟକୁ ଉପଦେଶ ଦେବେ ଆଉ ସେମାନେ ସୁଖୀ ରହିବେ ମାନସିକ ସ୍ତରରେ ସେମାନେ ସବୁ ସମୟରେ ସୁଖୀ ରହନ୍ତି ଆଉ ସୁଖରେ ଥିଲେ ସେମାନେ ଶାନ୍ତିକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବେ ତେଣୁ ସାତ୍ୱିକ ବ୍ୟକ୍ତି ଶାନ୍ତିକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ ଆମର ଅଶାନ୍ତିର ମୂଳ କାରଣ ହେଉଛି ଅନନ୍ତ କାମନା ଯାହାକି ରଜଗୁଣୀ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କ ନିକଟରେ ଥାଏ ରଜଗୁଣୀ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କର ସ୍ୱଭାବ ହେଉଛି ଯେଉଁମାନେ ରଜଗୁଣରେ ଥାଆନ୍ତି ରାଗ ଆଉ ତୃଷ୍ଣା ରାଗ ମାନେ ଆସକ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ଭୌତିକ ଆସକ୍ତି ପ୍ରବଳ ଯେଉଁମାନେ ରଜଗୁଣୀ ବ୍ୟକ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ନିଜ ଶରୀର ପ୍ରତି ଆସକ୍ତି ନିଜର ବସ୍ତ୍ର ଏବଂ ବ୍ୟବହାର୍ଯ୍ୟ ଜିନିଷ ପ୍ରତି ଆସକ୍ତି ପରିବାର ପ୍ରତି ଆସକ୍ତି ଧନ ପ୍ରତି ଆସକ୍ତି ଗୃହ ପ୍ରତି ଆସକ୍ତି ଏସବୁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସେମାନଙ୍କର ଆସକ୍ତି ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ ସେମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ରଜଗୁଣୀ ଲୋକ ଏବଂ ଆସକ୍ତି ସହିତ ତୃଷ୍ଣା ସେମାନେ କେବେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହେବେନି ଅଳ୍ପକେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହେବେନି
जहाँ मिलले भी संगे आउ दरकार तनो अनंत कामना समान कर रहता गोटी के पर गोटी समान कर कामना बड़ी बड़ी चलता जल्दी तंग पकड़े साइकिल आते से कहे मोर गोटे मोटरसाइकिल दरकार आ मोटरसाइकिल थिले कहे मोर गोटे कार दरकार कार भीतर पुनी भला कार दरकार रेट से मैं भी मोर गोटे प्लेन हेले भला होता ये पर एक कामना रो अंत ना है तनो से मैंने सबु समय रे दुखी रहन्ते कारण कामना ही दुखर कारण तनो रजगुणी व्यक्ति मान कर अनंत कामना से मैंने संतुष्ट नहन किंतु जे सत्वगुणी व्यक्ति जे ब्राह्मण ब्रह्मं जानाति इति ब्राह्मण जे भगवान को जानिव से प्रकृत ब्राह्मण पदवाच्य एवं ब्राह्मण निकट रे सत्व सगुण रे भाव रहित तेणु भगवान कृष्ण कहते जे केवल कौन सी ब्राह्मण घरे जन्म हेले जन ब्राह्मण हो पारे जेपर्यंत ब्राह्मण गुण तार निकट में नी सत्वगुण से नीचे ब्राह्मण घरे जन्म ही जदि से रजगुणी हो ब्राह्मण पदवाच्य हो पार तमगुणी हो ताहले ब्राह्मण पदवाच्य हो पार तेणु श्री सुखदेव गोस्वामी कहते जे रजगुणी से जेहेतु से मानकर अनंत कामना एवं आसक्ति रही तेणु से मानकर जीवन सुख और दुख मिश्रित से माने किछटा सुख भोग करिवे जेतले इच्छा पूर्ण हो गला किछटा सुख प्राप्त है जेतले कामना पूर्ण न हला दुखी है तेणु तांकर जीवन सुख दुख मिश्रित जीवन किंतु जो मैंने सत्वगुण रही जीवन सुखी जीवन कारण से जहाँ प्राप्त हेले भगवान के कृपा ज्ञान करी से संतुष्ट रहा सुखी एवं जो मैंने तमगुण रही तमगुण हूँ अज्ञानता जो मैंने अज्ञानी तरह कौन से ज्ञान ना से तमगुण था मोहनं सर्वदेहिनं प्रमाद आलस्य निद्रा तेणु से मैंने अज्ञानतार हेतु से मैंने मोहग्रस्त ही था तमगुणी व्यक्ति आमकर स्वभाव हूँ जे आलस्य आलस्य परायण कौन से कार्य कर उत्साह न था आने शु भल पाते जेपरी कह जो मैंने सत्वगुणी लोक से मैंने छ घंटा सोई था कारण शरीर पर छ घंटार विश्राम आवश्यक तेणु सत्वगुणी लोक मैंने छ घंटा विश्राम नहीं था सोई था जो मैंने छ घंटार अधिक सुंत आठ घंटा पर्यंत सात घंटा आठ घंटा से मैंने रजगुणी तेणु रजगुणी लोक अधिक शोबे किंतु जो मैंने आठ घंटार अधिक सुंती अर्थात दस घंटा बार घंटा पंद्रह घंटा कोड़े घंटा कुंभकर्ण छमास शोला तेणु तमगुणी व्यक्ति मैंने से मैंने अधिक शोवाप भल पाते तेणु से आम बुझीपर ये तमगुणी रही अधिक शोच सब तेणु से मानकर से मैंने मोहित हेबे आलस्य परायण हेबे एवं निद्रा जीवे ये हूँ स्वभाव तेणु ये स्वभाव थिबा हेतु से मैंने विभिन्न पापकर्म लिप्त रहते पापकर्म लिप्त हवा द्वारा से मानकर गति कौन हुए
ना से मैंने नारकीय जीवन व्यतीत करते इस संसार थिवा समय रे नारकीय जीवन एवं मृत्यु पर मध्य नरक गति प्राप्त है कष्ट भोग करते दुख भोग करते हम तन ये सब तमगुणी व्यक्ति मान कर गति जो माने पुण्य कर्म करिथांदी जो माने पाप कर्म करंदी से माने नारकीय जीवन व्यतीत करिवे जो माने पुण्य कर्म करिथांदी अनेक समय देखा जाए रजगुण लोग पुण्य कर्म करिथांदी किछि इसे परोपकार से माने जानंती जे परोपकाराय स्वर्गाय अन्नर किछि उपकार करले से माने स्वर्ग प्राप्त हे जेहेतु तंगर रजगुणी व्यक्ति मानकर अनंत कामना रही छि तेनो से माने चाहंते जे मुकी पर स्वर्ग सुख लाभ करे से माने मर्त सुख रे संतुष्ट नहंते तेनो सुनि चांदी स्वर्ग रे बहुत देवता माने सुख रे रही चांदी तेनो से माने पुण्य कर्म करंते जे पर स्वर्ग को जाई परिवे तेनो पुण्य कर्म करथवा व्यक्ति से स्वर्ग को जाई परिवो किसी काल स्वर्ग सुख भोग कर गत काल कहते क्षीणे पुण्य मर्त लोक विशंति जोबले पुण्य कर्म फल शेष हो स्वर्ग स्वर्ग सुख भोग कर पुण्य शेष हो गला पुणी मर्त लोक आसवे से मर्त लोक आस पी कर्म प्रवृत्त है पुणी सुख दुख सब भोग कर ये होचे तंगर परिणति किंतु जो माने तार अर्थ स्वर्ग सुख मध्य अंतिम सुख नुहे आ स्वर्ग मध्य ध्वंस अछि आमे जो भावुचे जे देवता माने अमर जेहेतु सेमानकर आयु आमठार बहुत अधिक तेणु अमर बोली कहा जाए किंतु देवता माने मध्य स्थायी भाव में स्वर्ग रही पारे अनेक समय आम देखु असुर माने आक्रमण करते स्वर्ग उपर देवता माने स्वर्ग त्याग कर छत्रभंग दिखती आत्मगोपन करती तेनालीर सब समय भय मध्य रही स्वर्ग केतबाला असुर माने आक्रमण करेंगे आनेक थर एपरी असुर माने प्रबल पराक्रमी असुर माने जेपरी रावण हिरण्यकशिपु देवता मानकु निजर सेवार नियोजित करथिले सेमाने सब देवता माने हिरण्यकशिपुर सेवा करथिले रावण रा सेवा करथिले तनु सेठारे जदियो किछटा स्वर्ग सुख रहिछि किंतु भय मध्य रहिछि आउ दिने स्वर्ग लोक नष्ट हेजो जेतेबेले प्रलय हबो ସେତେବେଳେ ସ୍ୱର୍ଗ ଲୋକ ବି ନଷ୍ଟ ହେଇଯିବ ତେଣୁ ସ୍ୱର୍ଗର ସ୍ଥିତି ନିତ୍ୟ ସ୍ଥିତି ନୁହେଁ ଏପରିକି ସ୍ୱର୍ଗ ଲୋକ ଛାଡ଼ନ୍ତୁ ଜଣେ ଯଦି ବ୍ରହ୍ମ ଲୋକକୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଏ ତାହେଲେ ବ୍ରହ୍ମ ଲୋକ ଯାହାକି ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କର ଲୋକ ଯାହା ହେଉଛି ସର୍ବୋଚ୍ଚ ଲୋକ ଏଇ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ମଧ୍ୟରେ ସତ୍ୟ ଲୋକ ସତ୍ୟ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଳୟ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରଳୟ ହୁଏ ସତ୍ୟ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଏ ବ୍ରହ୍ମା ମଧ୍ୟ ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଆନ୍ତି ତେଣୁ ବ୍ରହ୍ମପଦ ମଧ୍ୟ ସ୍ଥାୟୀ ପଦ ନୁହେଁ ଆବ୍ରହ୍ମ ଭୁବନ ଲୋକା ପୁନର୍ ଆବର୍ତ୍ତି ନର୍ଜନ ମାଂ ଉପେତ ତୁ କନ୍ତେୟ ପୁନର୍ଜନ୍ମ ନୈବେଦ୍ୟତେ ତେଣୁ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ସେଥିପାଇଁ କହୁଛନ୍ତି ଆବ୍ରହ୍ମ ଭୁବନ ଲୋକା ପୁନର୍ ଆବର୍ତ୍ତି ନର୍ଜନ ଜଣେ ସବୁଠାରୁ ନୀଚ ଲୋକ ପାତାଳ ଲୋକରେ ଜନ୍ମ ନେଉ ବା ସର୍ବୋଚ୍ଚ ଲୋକ ବ୍ରହ୍ମ ଲୋକ ବା ସତ୍ୟ ଲୋକରେ ଜନ୍ମ ନେଉ ସେ ଯେଉଁଠାରେ ଜନ୍ମ ନେଲେ ମଧ୍ୟ ସେ ବାରମ୍ବାର ଏଇ ସଂସାର ଭିତରେ ସଂସାର ଆବର୍ତ୍ତରେ ଘୂର୍ଣ୍ଣାୟମାନ ହେବ କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି ମୋତେ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ ମାଂ ଉପେତ ତୁ କନ୍ତେୟ ପୁନର୍ଜନ୍ମ ନୈବେଦ୍ୟତେ କିନ୍ତୁ ଯେ ବ୍ୟକ୍ତି ମୋତେ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବ ହେ କୁନ୍ତୀପୁତ୍ର ସେ ବ୍ୟକ୍ତି
अरे संसार में पुनर्जन्म है बना है अर्थात भगवान कर धाम को जे प्राप्त हो से स्थिति हो तार नित्य स्थिति सेठर से केवे आउ आसवानी मृत्युलोक जद गत्वान निवर्तन्ते तद धाम परम मम जे धाम को प्राप्त हेले व्यक्तिर भौतिक संसार रे आ पुनर्जन्म हवनी तन भगवान तांकर धाम को प्राप्त होवार मार्ग हमको बतौछन तन सुखदेव गोस्वामी ए संसार रे लोक मान कर एते विचित्र गति काहे कि वैचित्रता काहे कि तार कारण प्रदर्शन करिवा को जाय ए तीनोटी गुण रे कथा कहउछन ते गुण अनुसार कर्म रे कथा कहउछन तबे वर्तमान से दुई प्रकार कर्म ऊपर को आसले गोटे होचे पुण्य कर्म गोटे होचे पाप कर्म तेणु पुण्य कर्म द्वारा स्वर्ग प्राप्ति पाप कर्म द्वारा नरक प्राप्ति तबे ये जो तमोगुणी लोक माने अछंती सेमाने विभिन्न प्रकार दुष्कर्म बा पाप कर्म करिथांदे तमोगुण रे वशीभूत है सेथरे मध्ये तीन प्रकार लोक अछंती तमोगुण रे तमोगुण रे जो माने पागलामी करथांती जो माने निर्बोध समान कर कोनो से ज्ञान नै अज्ञान तन सेमाने जते बेले पाप कर्म करंदी तार परिणाम सरे समाने कष्ट भोग करिवे दुख भोग करिवे वा नारकीय जीवन व्यतीत करिवे किन तांके कष्ट टिके कम रहो आउ जो व्यक्ति माने पाप पुण्य मध्ये फरक जानी संथि फरक जानी मध्ये से माने पाप कर्म रे प्रवृत्त होंथि से माने आउ टिके अधिक कष्ट पाइबे अधिक यंत्रणा आ जो माने नास्तिकता वश अर्थात भगवान के ऊपर विश्वास करनांथि अज्ञ एवं जानी सुनी पाप कर्म रे प्रवृत्त होछंथि सेमाने सर्वाधिक कष्ट भोग करिवे नरक यंत्रणा भोग करिवे तेणु जो सुखदेव गोस्वामी ए नरक यंत्रणा भोग करिया कथा कहिले सेतेबेले परीक्षित महाराज मनरे प्रश्न उठला जे संसार समस्ते ए नरक कथा शुणी उणा अधिक शुणी कई कई कहते नरक अन्न कौटी ना ये संसार जिते आम बड़ा नरकमय परिस्थिति रे पड़ू से भाव यही हूँ नरक आम जो जंत्रणा भोग करू कष्ट से भाव आम ये संसार यही हूँ नरक भोग आउ नरक फरक किसी ना आउ कई कई कहते ना ना नरक लोक अच्छी जो मृत्यु पर जड़े पापी से तार पाप अनुसार नरक जंत्रणा भोग कर कष्ट भोग कर किंतु से नरकल कौटी अच्छी से संबंध में ज्ञान ना आम जानूचे ब्रह्मांड में 14 लोक अच्छी आम पृथ्वी लोक अच्छे पृथ्वी लोकर उपरको रही पृथ्वी को भूलोक कह तार उपरको रही भूबर लोक जो लोक गंधर मान निवास करते एवं भूगोलोक उपर रही स्वर्गलोक तापर रही महालोक जनलोक तपलोक सर्वोच्च लोक हूँ सत्यलोक ब्रह्मांगर लोक तबे ये जो विभिन्न लोक रही उच्चतर लोक
तेणु जो मैंने सत्व गुण रहा उच्चतर लोक धीरे धीरे जीवे उपरको तेणु जो मैंने आम पुण्यकर्म कले से स्वर्गलोक को गले आ जो मैंने सद्गृहस्थ गृहस्थ जीवन रही समस्त नीति नियम को ठीक भाव पालन कर वेद धर्म को पालन कर महरलोक को प्राप्त है स्वर्गलोक उपर आ जो मैंने गृह त्यागी से मैंने गृह त्याग कर भगवान ध्यान करने गृह त्याग कर सही अवस्था तंकर मृत्यु हेले से मैंने जनलोक प्राप्त है आ जो मैंने ब्रह्मचारी तपस्या आचरण कर किंतु तपस्या पूर्णता प्राप्त हो पार ना से मैंने तपलोक प्राप्त है आ जो मैंने सन्यासी से मानकर गति हूँ ब्रह्मलोक व सत्यलोक तेणु ये हूँ विभिन्न लोकंर गति विभिन्न लोक तापर आमर रही नीच लोक मान पृथ्वी तल को सतटा लोक रही जहाँ को पाताल लोक बोली कह जाए तबे ये पाताल लोक हूँ पृथ्वी तले एवं पाताल लोकर सब क्रम रही भूलोक तले रही अतल ये पाताल लोकर जो क्रम आरंभ अतल बीतल सुतल तलातल महातल रसातल पाताल जहाँ शास्त्र अनुसार जे सत्व गुणी व्यक्ति माने ऊपर को जानती ऊर्धं गच्छन्ति सत्वस्था मध्य तिष्ठन्ति राजसा जो मैंने रजगुणी लोक सुख दुख भोग करेंगे तेणु मध्यवर्ती स्थान रहा आउ अधम गच्छति तो मैंने अच्छे नरक लोक ये पृथ्वी भितर अच्छी ना ये ब्रह्मांड भितर ना ब्रह्मांडर बाहर ना आउ के स्थान नरक रही आपण कृपा करी स्पष्ट करूँ तेणु सुखदेव गोस्वामी कहते जे प्रकृत पक्षे नरक लोकर अवस्थिति यही ब्रह्मांड भितर रही किंतु ब्रह्मांडर सबुठारु नीच स्तर जो पाताल लोक रही पाताल लोक तले रही गर्भ समुद्र जो गर्भ समुद्र रे गर्भोदक साई विष्णु स्नान करछन्ति गर्भसागर जल रे एवं जहांकर नाभिरु कमल उत्पन्न होछि कमल उपर ब्रह्मांगर जन्म होछि तेणु कमल जो नाड़ ता भितर चौदटी एक लोक रही केवल ब्रह्मलोक से पद्म फूल उपर रही ब्रह्मलोक सत्यलोक आ बाकी सब लोक ए नाड़ मध्य रही तार अर्थ गर्भसागर रे गर्भोदक साई विष्णु से स्नान करछन्ती एवं तापर पाताल लोक आरंभ होछि तेणु पाताल लोक एवं गर्भसागर तार मध्यवर्ती स्थान रे ए पृथ्वी बा ब्रह्मांड रे टिके दक्षिण आड़ ए नरक लोकर अवस्थिति रही सुखदेव गोस्वामी कहते तबे जदि नरक लोक पाताल लोकर तले रहिला गर्भसागर ऊपर टिके रहिला आ ब्रह्मांड टिके दक्षिण भाग को तबे ए नरक लोक निकट रे पितृलोक रही आ पितृलोकर अधिष्ठाता होती जमराज सेठारे अग्निसत्ता आदि पितृगण
ସେମାନେ ଭଗବାନଙ୍କର ଧ୍ୟାନ କରି ନିଜ ନିଜର ଗୋତ୍ରର ମଙ୍ଗଳ କାମନା କରୁଛନ୍ତି। ତେବେ ଏ ପିତୃଲୋକକୁ କେଉଁମାନେ ପ୍ରାପ୍ତ ହୁଅନ୍ତି? ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ଗୀତାରେ କହୁଛନ୍ତି, ପିତୃ ଜାନ୍ତି ପିତୃବ୍ରତା। ଯେଉଁମାନେ ପିତାମାତାଙ୍କର ବହୁତ ଭକ୍ତ, ଅନେକ ଲୋକ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନେ ପିତାମାତାଙ୍କ ପ୍ରତି ଏତେ ଆସକ୍ତ, ପିତାମାତାଙ୍କର ଫଟୋ ରଖି ଘରେ ପୂଜା କରନ୍ତି। ସବୁଦିନ ଟିକେ ଫୁଲ ଦେବେ, ଟିକେ ଚନ୍ଦନ ଦେବେ, ତେଣୁ ପିତାମାତା ଭକ୍ତ। ତେଣୁ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ଗତି କ'ଣ? ପିତୃ ଜାନ୍ତି ପିତୃବ୍ରତା, ସେମାନେ ପିତୃଲୋକକୁ ଯିବେ, ତାଙ୍କର ଗତି। ଜାନ୍ତି ଦେବବ୍ରତା ଦେବାନ ପିତୃ ଜାନ୍ତି ପିତୃବ୍ରତା, ଯେଉଁମାନେ ଦେବତାମାନଙ୍କର ପୂଜା କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଗତି, ସେମାନେ ଦେବଲୋକକୁ ଯିବେ, ଦେବତାମାନଙ୍କୁ ମିଳୁ। କିନ୍ତୁ ଯେଉଁମାନେ ମୋର ପୂଜା କରୁଛନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି, ସେମାନେ ମୋତେ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବେ। ଜାନ୍ତି ମଧ୍ୟ ଜିନୋ ପିମା, ଯେଉଁମାନେ ମଧ୍ୟ ମୋର ପୂଜା କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ମୋ ଲୋକକୁ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବେ, ଅର୍ଥାତ୍ ବୈକୁଣ୍ଠ ଲୋକ ବା ଭଗବାନଙ୍କର ଧାମ ଗୋଲୋକ ବୃନ୍ଦାବନ ଧାମ। ତେଣୁ ଯେଉଁମାନେ ଭକ୍ତ, ଭକ୍ତଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ତିନି ପ୍ରକାର ଭକ୍ତ ଅଛନ୍ତି, ଚାରି ପ୍ରକାର ଭକ୍ତ ଅଛନ୍ତି। ଗୋଟିଏ ପ୍ରକାର ଭକ୍ତ ହେଉଛନ୍ତି ସତ୍ୱଗୁଣୀ ଭକ୍ତ, ଗୋଟିଏ ପ୍ରକାର ଭକ୍ତ ହେଉଛନ୍ତି ରଜଗୁଣୀ ଭକ୍ତ। ଭକ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ ମଧ୍ୟ ତାରତମ୍ୟ ରହିଛି। ସତ୍ୱଗୁଣୀ ଭକ୍ତ, ରଜଗୁଣୀ ଭକ୍ତ ଆଉ ତମଗୁଣୀ ଭକ୍ତ। ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତ, ସେମାନେ ତିନି ଗୁଣର ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱରେ, ଅର୍ଥାତ୍ ଶୁଦ୍ଧ ସତ୍ୱ ସ୍ତରରେ ଅଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏମାନଙ୍କର ଗତି ମଧ୍ୟ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ। ଆମେ ଭାବିବା ଉଚିତ ନୁହେଁ ଯେ ଆମେ କେବଳ କୃଷ୍ଣ ଚେତନଙ୍କୁ ଆସି ଆମେ ଜପ କରୁଛେ ଆଉ ଚାରିଟା ନିୟମ ପାଳନ କଲେ ଆମେ ସିଧା ଭଗବତ ଧାମ ଚାଲିଯିବା। ଆମକୁ ଆମର ନୀଚ ସ୍ତରର ଗୁଣରୁ ଉଚ୍ଚ ସ୍ତରକୁ ଯାଇ ସବୁ ନିର୍ଗୁଣ ହେବା ଆବଶ୍ୟକ। ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତି କଲେ ଯାଇ ଆମେ ଭଗବତ ଧାମ ଯିବା। ଆମେ ଭକ୍ତି ଆରମ୍ଭ କରୁଛେ, ଠିକ୍ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ନିଜ ହୃଦୟକୁ ଶୁଦ୍ଧ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ। ଆମ ହୃଦୟରେ ରହିଛି ସବୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କାମ, କ୍ରୋଧ, ଲୋଭ, ମୋହ, ମଦ, ମାତ୍ସର୍ଯ୍ୟ, ଏସବୁକୁ ଧରି ଆମେ ଭଗବତ ଧାମ ଯାଇପାରିବାନି। ଏସବୁ ଏଠି ଛାଡ଼ିବାକୁ ପଡ଼ିବ, କାମ, କ୍ରୋଧ, ମୋହ, ଲୋଭ, ମାତ୍ସର୍ଯ୍ୟ। ତେଣୁ ସେଥିପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି ଯେ ଯଦି କେହି ଭକ୍ତ ରଜଗୁଣ, ତମଗୁଣ ଆଉ ସତ୍ୱଗୁଣ, ଏ ତିନୋଟି ଗୁଣ ଭିତରେ ଥାଏ, ତାହେଲେ ସେମାନଙ୍କର ଗତି କ'ଣ? ସେଇ ଗୁଣରେ ଥାଇ ସେମାନଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଗଲା। ତ ସେମାନଙ୍କର ଗତି କ'ଣ? ନା, ଯେଉଁମାନେ ତମଗୁଣୀ ଭକ୍ତ, ତମଗୁଣୀ ଲୋକଙ୍କର ସ୍ୱଭାବ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବର୍ଣ୍ଣନା କଲେ, ପ୍ରମାଦ, ଆଳସ୍ୟ, ନିଦ୍ରା, ଭକ୍ତ ଖାଲି ଖାଇଲା ଆଉ ଶୋଇଲା, ତମଗୁଣ, ତାହେଲେ ତାର ଗତି ହେଉଛି ଏଇ ପିତୃଲୋକ, ନର୍କ ଲୋକ ପାଖରେ। ଆଉ ଯେଉଁ ଭକ୍ତ ରଜଗୁଣୀ ଭକ୍ତ, ତାର ଗତି ହେଉଛି ସ୍ୱର୍ଗ ଲୋକ। ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ସତ୍ୱଗୁଣୀ ଭକ୍ତ, ସେମାନଙ୍କର ଗତି ହେଉଛି ବ୍ରହ୍ମଲୋକ। ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଶୁଦ୍ଧ ସତ୍ୱ ସ୍ତରର ଭକ୍ତ, ଅର୍ଥାତ୍ ଏ ତିନି ଗୁଣର ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱରେ ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତି ଆଚରଣ କରୁଛନ୍ତି, ସେମାନେ କେବଳ ଭଗବତ ଧାମ ଯିବେ। ତେଣୁ ଆମେ ଯଦି ଶୁଦ୍ଧ ସତ୍ୱ ସ୍ତରରେ ନାହୁଁ, ଅନ୍ୟ ତିନୋଟି ଗୁଣ ଭିତରେ ଅଛି, ଆମକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଦରକାର ଆମେ କେମିତି ଶୁଦ୍ଧ ସତ୍ୱ ସ୍ତରକୁ ଯିବା, ତାହେଲେ ଆମେ ଯାଇକି ଭଗବତ ଧାମ ଯାଇପାରିବା।
ତେଣୁ ଆମେ ଆତ୍ମସମୀକ୍ଷା କରିବା ଦରକାର, ଆମର ହୃଦୟରେ ଯେଉଁ ସବୁ ରହିଛି ଦୁର୍ବାସନା ଦୁର୍ଗୁଣ ତାକୁ କିପରି ଆମେ ଶୁଦ୍ଧ କରି ଦୂର କରି ଆମେ ଶୁଦ୍ଧ ସତ୍ୟସ୍ତରରେ ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତି ଆଚରଣ କରିବା, ତାହେଲେ ଯାଇ ଆମେ ଭଗବତ ଧାମକୁ ଯାଇପାରିବା। ତେବେ ଯେତେବେଳେ ଶ୍ରୀ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ସୁଖଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀଙ୍କୁ ପ୍ରଶ୍ନ କଲେ ନର୍କ ସମ୍ବନ୍ଧରେ, ତେଣୁ ନର୍କର ଅବସ୍ଥିତି ସମ୍ବନ୍ଧରେ ସୁଖଦେବ ଗୋସ୍ୱାମୀ ବର୍ଣ୍ଣନା କଲେ ଯେ ନର୍କର ଅବସ୍ଥିତି କେଉଁଠାରେ। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛି ଯେ ସଂସାରରେ ଅନେକ ପ୍ରକାର ଲୋକ ଅଛନ୍ତି, ଆଉ ଏଇ ଯେଉଁ ତିନୋଟି ଗୁଣ କଥା କୁହାଗଲା, ଏ ତିନୋଟି ଗୁଣ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ନିକଟରେ ନଥାଏ, ଗୁଣ ସବୁ ମିଶ୍ରିତ ରୂପରେ ଥାଏ। କାରଣ ଏଇ ତିନୋଟି ଗୁଣ ମଧ୍ୟରେ ସବୁ ସମୟରେ କ୍ରିୟା ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଚାଲିଛି। କେତେବେଳେ ଆମର ସତ୍ୱଗୁଣର ଆଧିକ୍ୟ ହେଉଛି, କେତେବେଳେ ରଜଗୁଣର ଆଧିକ୍ୟ ହେଉଛି, କେତେବେଳେ ତମଗୁଣର ଆଧିକ୍ୟ ହେଉଛି, ତିନୋଟି ଯାକ ଗୁଣ ଆମ ପାଖରେ ରହିଛି। କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ କହୁଛେ ଏ ବ୍ୟକ୍ତି ସତ୍ୱଗୁଣୀ ମାନେ ତା'ର ସତ୍ୱଗୁଣ ପ୍ରଧାନ, ରଜଗୁଣ ତମଗୁଣ ଟିକେ ନିମ୍ନ ସ୍ତରରେ ରହିଛି। ଆମେ କହୁଛେ ଇଏ ତମଗୁଣୀ ଭକ୍ତ, ତାର ଅର୍ଥ ତା'ର ତମଗୁଣ ଅଧିକ ରହିଛି, ରଜଗୁଣ ଆଉ ସତ୍ୱଗୁଣ ବହୁତ କମ୍। ଠିକ୍ ସେହିପରି ଯେ ରଜଗୁଣୀ ଭକ୍ତ ତା'ର ରଜଗୁଣ ଅଧିକ, ସତ୍ୱଗୁଣ ତମଗୁଣ କମ୍ ସ୍ତରରେ ରହିଛି। ତେଣୁ ଏସବୁ କ୍ରିୟା ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଗୁଣ ମଧ୍ୟରେ ଚାଲିଛି, ଏବଂ ଆମେ ଚାହିଁଲେ ଏସବୁ ଗୁଣକୁ ଦମିତ କରି ଆମେ ଶୁଦ୍ଧ ସତ୍ୟ ସ୍ତରକୁ ଯାଇପାରିବା। ତେବେ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛନ୍ତି ଯେ ସଂସାରରେ ଏତେ ସବୁ ରହିଛନ୍ତି ମନୁଷ୍ୟ, ଆମେ ଯେଉଁ କର୍ମଫଳ କଥା କହୁଛେ, କର୍ମଫଳ କେବଳ ମନୁଷ୍ୟମାନେ ହିଁ ଭୋଗ କରନ୍ତି, ଆମେ ଏଇଟା ସ୍ପଷ୍ଟ ହେବା ଆବଶ୍ୟକ। ଅନେକ ସମୟରେ ଭକ୍ତମାନେ ପ୍ରଶ୍ନ କରନ୍ତି ବା ଅନ୍ୟମାନେ ସାଧାରଣ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ ପ୍ରଶ୍ନ କରନ୍ତି ଯେ ପଶୁପକ୍ଷୀମାନେ ମଧ୍ୟ ଜୀବ ହତ୍ୟା କରୁଛନ୍ତି, ତେଣୁ ସେମାନେ ନର୍କକୁ ଯିବେ କି ନାହିଁ? ପଶୁପକ୍ଷୀମାନେ ଜୀବ ହତ୍ୟା କଲେ ନର୍କକୁ ଯିବେନି, ମନୁଷ୍ୟକୁ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ଆଉ ଯେତେ ଜୀବ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ତାଙ୍କର କର୍ମ ପାଇଁ ଉତ୍ତରଦାୟୀ ନୁହନ୍ତି, ସେମାନେ ନିଜର ସ୍ୱଭାବ ଅନୁସାରେ କର୍ମ କରିବେ, ଯେହେତୁ ସେମାନଙ୍କର ଚେତନା ନିମ୍ନ ସ୍ତରର ଚେତନା। କିନ୍ତୁ ମନୁଷ୍ୟର ଚେତନା ଉଚ୍ଚସ୍ତରର ଚେତନା ମନୁଷ୍ୟ ରହିଛି, ଏବଂ ମନୁଷ୍ୟ ଭଲ ମନ୍ଦ ପାପ ପୁଣ୍ୟ ଏସବୁ ବୁଝିପାରୁଛି, ପଶୁପକ୍ଷୀମାନେ ଏକଥା ବୁଝିପାରିବେନି। ପଶୁପକ୍ଷୀମାନେ ଆସି ଭାଗବତ ଶ୍ରବଣ କରିପାରିବେନି, ଅବଶ୍ୟ ଅନେକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଦେଖାଯାଏ କେହି କେହି ପଶୁ ଶ୍ରବଣ କରନ୍ତି ଆସି ଭାଗବତ, ସେମାନେ ପୂର୍ବ ଜନ୍ମରେ କ'ଣ ଭକ୍ତ ଥିବେ, ସେ ବହୁତ ଦୁର୍ଲଭ କେସ୍। ତେଣୁ ଯାହା ହଉ, ମନୁଷ୍ୟମାନେ ନିଜ କର୍ମ ପାଇଁ ଉତ୍ତରଦାୟୀ, ଅନ୍ୟ କୌଣସି ପଶୁପକ୍ଷୀ ଉତ୍ତରଦାୟୀ ନୁହନ୍ତି କର୍ମ ପାଇଁ, କାରଣ ଭଗବାନ ମନୁଷ୍ୟକୁ ଉଚ୍ଚତର ଚେତନା ପ୍ରଦାନ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଭଲ ମନ୍ଦ ଭିତରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ବୁଦ୍ଧି ଦେଇଛନ୍ତି, ତେଣୁ ମନୁଷ୍ୟ କର୍ମ ପାଇଁ ଉତ୍ତରଦାୟୀ। ତେଣୁ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛନ୍ତି ଯେ ସଂସାରରେ ଅନେକ ପ୍ରକାର ମନୁଷ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି ବିଭିନ୍ନ ଗୁଣର, ଏବଂ ସେମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପାପକର୍ମରେ ଲିପ୍ତ ରହୁଛନ୍ତି, ଏଭଳି କୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତି ନଥିବ ଯେ କହିବ ଯେ ମୁଁ ଜୀବନରେ କେବେ ପାପକର୍ମ କରିନି, କିଛି ନା କିଛି ସେ କରିଥିବ। ତାହେଲେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପାପକର୍ମ ପାଇଁ
यदि नारकीय जीवन बा नरक जंत्रणा भोग करिबा कथा ताहले एपरि असंख्य जीव मानक पई ताहले असंख्य नरक रहिबा कथा कि ए प्रकार पाप कर्म कले जने ए नरक को जीव बा ई कष्ट भोग करिवो तनु परीक्षित महाराज तेवळे एपरि प्रश्न कले सुखदेव गोस्वामी को तेणु सुखदेव गोस्वामी कहते जे जेहेतु जीवमान अनेक एवं से मानकर पापकर्म अनेक तेणु पापकर्म को भो कर्मर फल भोग करने नर्क मध्य अनेक हजार हजार नर्क रही तेणु जेतेबेले व्यक्तिर मृत्यु हुए सेतेबेले जमदूत माने से व्यक्ति को जमराज निकट को नहीं जाती दंडित करने तार पाप पुण्यर विचार हुए पापी व्यक्तिर एवं जमराज निर्देश देवे ये नर्क जंत्रणा दिया जाओ ये पापकर्म पर तेब एठार प्रश्न उठे जे जेतेबेले व्यक्तिर मृत्यु होउछि तार शरीर को आम जाली दूचे भस्मीभूत हो गला ताहले पुणी से नरक जंत्रणा किपर भोग कर कष्ट भोग कर कारण आमर दुईटी शरीर रही गोटे हूँ स्थूल शरीर जहाँ को आम देखुचे आउ गोटे शरीर हूँ सूक्ष्म शरीर जहाँ मन बुद्धि एवं अहंकार को नहीं गढ़ाई जे आत्मा को आवृत कर रखी सूक्ष्म शरीर ता ऊपर रही आम स्थूल शरीर तेणु जो मृत्यु हो स्थूल शरीर को आत्मा छाड़ दौ सूक्ष्म शरीर को साथी धरी जा सूक्ष्म शरीर मान मन बुद्धि अहंकार को धरी जाऊ तेणु अनेक समय आम देखु जे कौन सी शिशु पिलादिन संगीत प्रति आकृष्ट हो जा बा कौन सी शिशु पिलादिन से भगवान के प्रति आकृष्ट हो तार अर्थ ता पूर्व जन्म रे तार से सही कार्य सब कर संगीत प्रति आकृष्ट हो मान पूर्व जन्म रे से संगीतज्ञ थी तार मृत्यु पर से मन को धरी आसी से मन बुद्धि अंगा तेणु जन्म हवा पर ता मन से आड़ को जीव जेहेतु से कार्य से कर कहीं भगवान भक्ति कर तेणु शिशु काल रु ता मन भगवान आड़े जीव ये स्वाभाविक कथ तेणु इस मन बुद्धि अहंकार आत्मा साथी जाते शरीर त्याग आत्मा तबे नरक जंत्रणा भोग करिया को हेले आमे आगु को नरक वर्णना श्रवण करिया नरक जंत्रणा भोग करिया को हेले मन बुद्धि अहंकार जंत्रणा के किपर भोग कर बा जमदूत मैंने किपर दंडित करेंगे तार तो शरीर नहीं स्थूल शरीर धर से मैंने आघात करेंगे आघात कर स्थूल शरीर दरकार तेणु जमदूत मैंने से कौन करती ना गोटे प्रकार जातना शरीर प्रदान करती जहाँ कह जातना शरीर मृत्यु पर स्थूल शरीर रहीगला मन बुद्धि अहंकार सहित जमदूत मान गोटे जातना शरीर देवे केवल कष्ट भोग करने जहाँकि स्थूल शरीर परी आउ से शरीर से प्राप्त हुए नरक जंत्रणा भोग करने पर्यंत पुणी जो तार नरक जंत्रणा शेष हो गला आउ गोटे जन्म दिजो सेतेबेले जातन शरीर रहीगला पुणि से सूक्ष्म शरीर नहीं आसी पुणी आ गोटे स्थूल शरीर ग्रहण कर ये हूँ क्रम एवं एठार आउ गोटे प्रश्न उठिपे तो जदि व्यक्ति निजर पाप पाए नरक जंत्रणा भोग कल तापर से आसला आ गोटे जन्म नेला
पुणी एठाकु आसी आउ थरे जानने से पुणी काही कष्ट हो करछि तार त सब नरक रे से सही जाय तांदा सब पाप कर्म रो फल नरक जंत्रणा भोग करतांदा पुणी जन्म होवा परे संसार काही जंत्रणा पुणी भोग करछि कारण से व्यक्ति तार पाप कर्म रो फल नरक जंत्रणा भोग करिया समय रे से किछिटा फल प्राप्त हेता सेतेबेले तार स्मरण थाए से जो पाप पई फल भोग करूची दंड भोग करूची नरक रे व्यक्तिर स्मरण थिवो एही पाप करथिली सेतेबेले दंड भोग करूची तनु सेठारे से किछिटा दंड भोग करे पुणि जतेबेले आ गोटे जन्म ने आ गोटे स्थूल शरीर प्राप्त हे जाए सेतेबेले से भूली जाए पूर्व कथा जे से कौन पाप करथिला से भूली जाए तेणु किसी दंड से नरक जंत्रणा समय भोग करता है आ कि दंड बाकी रही था से स्थूल शरीर ग्रहण कलापर भोग कर किंतु स्थूल शरीर दंड भोग कला बेले से भूली जाए थे क्यों से दंड भोग कर तेणु अनेक समय लोक मैंने भावते मुझे भल लोक मुझे कहीं कष्ट भोग कर दंड भोग कर किंतु आम भूली जाऊँ पूर्वजन्म कि रही थो पापकर्म फल जो बाकी अच्छे से भोग कर तेणु अनेक लोक निजक भल बोली भाव भगवान को दोष दे दिखते भगवान बहुत निष्ठुर मत जड़े भल लोक से ये दंड दौंस कितु आम जिते बड़े दंड भोग कर संसार आम कहीं भल लोक नुह आम पूर्वजन्म कि रही बाकी पापकर्मर परिणाम आमको भोग करने को पड़े ताद्वारा कटुची से पापर फल भगवान क्या प्रति निष्ठुर रहा से परम दयालु से आम को मार्ग प्रदर्शन करने भगवान निजे अवतार ग्रहण कर ज्ञान उपदेश प्रदान करजे भक्त मान को प्रेरण कर ज्ञान उपदेश प्रदान कर तेणु आमपाई से व्यवस्था करें दुख रु किपर बाहरी जावा कष्ट किपर आम बाहरी जावा से भगवान व्यवस्था किंतु आमे भगवान उद्देश्य अजथा दोषारोपण कर सुखदेव गोस्वामी वर्तमान परीक्षित मार सम्मुखे से नरक संबंध में वर्णन करने को जाऊँगी जे केउ पाप कले व्यक्ति केउ प्रकार नरक जंत्रणा भोग करथाय तेणु सुखदेव गोस्वामी कहते जदियो हजार हजार नरक रही से संक्षेप तार वर्णना कर अठाईस नरकर तबे से संबंध में आम आगामी काली श्रवण करवा आज आम समय केउं पापकर्म कले कि प्रकार जंत्रणा भोग करने को हुए तापर आम श्रवण करवा से उद्धार हबार उपाय कौन हरे कृष्ण।